चल साथ मेरे फलक पे, चल साथ चल, संभल के चला जाए ऊपर की ओर। हाँ, अब सभी लोग थक गए हैं। अयो, धीरे धीरे, हालांकि रास्ता बहुत ही डेंजर है, खतरनाक रास्ते हैं। अब देख सकते हैं हम लोग काफ़ी ऊंचाई पे जा चुके हैं। यहाँ से बहुत ही संभल संभल के जाना पड़ रहा है हम लोगों को। रास्ता काफ़ी डेंजर है। खाई, थोड़ा सा मिस्टेक बड़ी दुर्घटना घट सकती है। बहुत ही संभल के जाना हम लोग पीछे खाई है, दोनों साइड खाई है, बीच में बहुत सारी फसल डालते हैं।
लग रहा है जैसे वैष्णो देवी वाली गुफा वैसे हम लोग क्रॉस कर रहे हैं। ए भाई आगे बढ़ा जाए धीरे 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 धीरे। अयो चाल भाई यार तो इनकी जाने पैंट तो देते हो। रास्ता बहुत खतरनाक है, यहाँ पे जाना मुश्किल है। देख सकते हैं ये जगह काफी खतरनाक है, यहाँ से जाना बड़ा मुश्किल है, इसको क्रॉस करना बड़ा मुश्किल है। वाह फाइनली हम लोग पहुँच गए। आजाज हो रहा हम लोग। ये झूला झूलना है किसी को, देहाती झूला ऑटोमेटिक बैठ के झूल सकते हैं। जंगली वाह वाह, झूले का मजा ले रहे हैं, नेचुरल झूला है वाह गुड, काफी मस्त है। आप इस बच्चे को गौर से देखिए, ये बच्चा जहाँ पे झूला मिलता है नेचुरल झूला झूलने लगता है, भले टूट जाए। ये जंगली मोगली है, ये ढांगी पहाड़ का मोगली है, लेकिन शिक्षित मोगली है। जंगली बूढ़े।
झरने तक पहुंच गए हम लोग, झरने तक आ गए हैं। अब जाके वहाँ पे पानी पिया जाएगा, वहीं पे रेस्ट लेंगे हम लोग। नीचे आ गए हैं। काफ़ी गर्मी लग रही है। मौसम फुल सनराइज नहीं हुआ है, लेकिन क्लाउडी वेदर है, जिसकी वजह से हमें दिक्कत नहीं हो रहा है गर्मी का। पर फिर भी हम लोग इतना चल दिए हैं कि पसीने पसीने हो गए। दुर्गा हमको डर लगे। यहाँ पे लोग पूजा करने के लिए आते हैं, और झरने की जो पानी आ रही है ऊपर से एकदम बहते हुए निकल रही है, और ऊपर से नीचे धीरे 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 करके आ रही है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे पानी, यही पानी नीचे जा रही है। नीचे में लोग खड़े हैं, झरने के पास सभी लोग खड़े हैं। हालांकि पानी अभी बहुत कम है वहाँ पे, एकदम पानी नहीं आ रहा। पीने के पानी बहुत ही अच्छी पी भी सकते हैं हम लोग। ये आदिवासी मंदिर है, आदिवासी लोग यहाँ पे आके पूजा करते हैं। नीचे में ही कुछ गांव घर वगैरह है, गांव है। लोग इधर ही नहाने के लिए भी आते हैं, और पानी पीने का भी पानी लेके जाते हैं। पानी काफ़ी अच्छी है यहाँ पे। देखिए ये झरने के पास का नज़ारा, चारों तरफ जंगल ही जंगल, घने जंगल दिख रहे हैं आपको। यहाँ पे आम के भी पेड़ है, अभी हम लोग आम भी खाएंगे। ये आप जो देख रहे हैं मेरे ऊपर में, ये जो पेड़ है ये आम के पेड़ है। अभी आम, काफ़ी सारे आम गिरे हुए हैं, अभी हम लोग खाएंगे। Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes, your kissless breath, my skin, I feel so empty inside. Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes, your kissless breath, my skin, I feel so empty inside.
अब हमारी जर्नी समाप्ति की ओर है। और नीचे उतर के हम लोग प्रस्थान कर रहे हैं घर की तरफ। अब धूप निकल गया, काफ़ी दिक्कत होगी। अब पसीना आएगा। पसीना पूरा निकल रहा है, सूख रहा है। अब सूखेगा नहीं, अब आएगा ना, अब एक ही बार होटल में सूखेगा। मज़ा भी आ रहा है, भीगेगा सूखेगा, ठंडा ठंडा एकदम शरीर लाइटली फील होता है। लाइटली फिर मस्त लगेगा। और बाद अब मेन रोड अभी पकड़ेंगे ना, उसके बाद फिर मज़ा आएगा। वहाँ पे धूप बहुत लगेगा थोड़ा। हाँ, धूप अब निकल गया ना, तो लगेगा। अच्छा पेड़ है, ऊपर से अलग है, नीचे से अलग है। ऊपर तो आपको लगेगा ये ताड़ का पेड़ है, बट नीचे ये कहाँ पे जा रही है आपको दिखेगा ही नहीं। धनबाद पब्लिक स्कूल हम लोग पहुँच गए हैं। ये उसके पीछे एक ग्राउंड। पीछे एक ग्राउंड है, यहाँ पे पहले क्या होता था, यहाँ पे ऐसे ग्राउंड आते थे, यहाँ पे रनिंग करते थे। अभी कुछ नहीं है। आगे तक जाके एक और गेट है, आगे तक इधर क्लासेस वगैरह लगते हैं। यहाँ पे सारे एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क होते हैं। ये गेट नंबर, अच्छा ये पार्किंग एरिया है। गार्डन टाइप का कुछ है। यहाँ पे क्लासेस चलते हैं, क्लासेस में ये हॉस्टल है। आगे एक और गेट है जहाँ से क्लासेस वगैरह वही से ये गर्ल्स हॉस्टल है। नीचे जो रास्ता क्लासेस ही चलती है। गर्ल्स हॉस्टल नीचे जाके